हेलो एवरीवन, मैं तुषार स्टडी रंबल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं डिस्कस करना 16 जनवरी के डेली करंट अफेयर्स। तो चलिए बिना किसी तरीके शुरू करते हैं सेशन को। और देखिए जो सेशन है इसका पीडीएफ मिलेगा आपको टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस सेशन के बाद। तो आप चाहें तो टेलीग्राम चैनल और ग्रुप दोनों को ही ज्वाइन कर सकते हैं इस सेशन को देखने के बाद। चलिए शुरू करते हैं सेशन को विदाउट एनी डिले। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 इज लॉन्च्ड ऑन 15 जनवरी इन हाउ मेनी डिस्ट्रिक्ट्स इट इज लॉन्च। तो देखिए क्वेश्चन को मैं हिंदी में पढ़ देता हूँ क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 है, थर्ड फेज है इसका, इससे पहले 2 फेज ऑलरेडी लॉन्च हो चुके हैं। तो ये 15 जनवरी को लॉन्च किया गया है। तो आपको बताने कि कितने डिस्ट्रिक्ट में से लॉन्च किया गया, 300, 400, 500, 600, 300, 400, 500, 600। काफी सिंपल एंट्री की ऑप्शन है, एक बार इसको अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए आप। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका 600 डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, आपको ध्यान रखना है। तो देखिए ये इसका आंसर ऑप्शन नंबर 4, 600 डिस्ट्रिक्ट्स। और देखिए एक बहुत ही अच्छा सा न्यूज़पेपर का कटआउट है। देखिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना थर्ड फेज टू बी लॉन्च ऑन फ्राइडे, यानी कल की ये बात कर रहा है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि अक्रॉस 600 डिस्ट्रिक्ट्स इसको लॉन्च किया जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछ रहा है हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द एम्बेसडर ऑफ इंडिया टू पुर्तगाल, यानी आपसे भारतीय राजदूत कौन होंगे पुर्तगाल के अंदर। आपके ऑप्शंस क्या क्या हैं, अमित शर्मा, मनीष चौहान, अनिल मिश्रा, विशाल सिंह। एक बार इसको अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए आप, थोड़ा सा टाइम देता हूं मैं आपको। आई होप आपने इसको अटेम्प्ट किया होगा। इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 2 यानी मनीष चौहान। ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर 2 इज द करेक्ट आंसर। और ये देखिए ये एक इंडियन एक्सप्रेस का कटआउट है, इंडिया नेम्स मनीष चौहान एज न्यू एनवॉय टू पुर्तगाल। और देखिए ये कौन है, ये है मनीष चौहान, आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछ रहा है बाय विच ईयर वुमेन विल बी इंडक्टेड एज दी पायलट्स इन आर्मी एविएशन कॉर्प्स। देखिए एयरफोर्स में ऑलरेडी हैं वुमेन्स, ठीक है, एज अ पायलट, बट आर्मी में भी नहीं है। तो कौन से साल से हो जाएगा, ऑप्शन है 2022, 23, 24, 25। अगेन अ वेरी सिंपल ऑप्शंस बट ट्रिकी ऑप्शंस। एक बार इसको अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए आप, मैं थोड़ा सा टाइम देता हूँ आपको। आई होप आपने इसको अटेम्प्ट किया होगा। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 1 एंड 2022 यानी ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, देखिए ऑप्शन नंबर इज द करेक्ट आंसर। और ये देखिए द प्रिंट का एक कटआउट है। देखिए आर्मी टू हैव वुमेन पायलट्स इन फ्रंट लाइन ऑपरेशनल यूनिट्स बाय नेक्स्ट ईयर, यानी अगले साल से चीफ नरवाने यानी मनोज मुकुंद नरवाने जो हमारे यहाँ आर्मी के चीफ है, उन्होंने ऐसा बोला है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे देखिए IRDAI यानी इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ इंडिया हैज सेट अप अ पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स कॉल्ड हेल्थ इंश्योरेंस एडवाइजरी कमेटी हु विल लीड दिस पैनल। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि IRDAI ने अभी अभी एक एक्सपर्ट्स का पैनल बनाया जिसका नाम क्या है, हेल्थ इंश्योरेंस एडवाइजरी कमेटी। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि इस कमेटी को लीड कौन करेगा, रमेश भाटिया, अजय कुमार, सी खुंतिया एंड के खत्री। ये 4 ऑप्शन है, आपको इनमें से करेक्ट चूज करना है। आई होप आपने इसको अटेम्प्ट किया होगा। इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 3 यानी सी खुंतिया, आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए ऑप्शन नंबर 3 इज द करेक्ट आंसर। और ये देखिए द हिंदू का एक बहुत ही अच्छा सा कटआउट है। ये देखिए IRDAI फॉर्म्स एडवाइजरी पैनल ऑन हेल्थ कवर्स। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। यू कैन सी इट। देखिए जब आप इस तरह की इमेजेस देखते हैं ना, तो आपके माइंड में और ज्यादा अच्छे से ग्रेस्प होता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए विच इंडियन सिटी एमर्ज्ड एज वर्ल्ड्स फास्टेस्ट ग्रोइंग मैच्योर टेक इकोसिस्टम। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जस्ट मार्केट, काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ जाने के काफी हाई चांसेस है। ऑप्शंस है नोएडा, भुवनेश्वर, मुंबई, बेंगलुरु। आपको इसमें से करेक्ट चूज करना है। आई होप आपने इसको चूज कर लिया होगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 बेंगलुरु, आपको ध्यान रखना है। और देखिए अब से ही नहीं, ये लगातार 2016 से टॉप पर है। ठीक है, आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए द मिंट का एक बहुत अच्छा कटआउट है, बेंगलुरु वर्ल्ड्स फास्टेस्ट ग्रोइंग टेक हब। ठीक है, और देखिए लंदन सेकंड पे, मुंबई 6th पे। आपको ध्यान रखना है, बाई चांस हो सकता है मुंबई की रैंक पूछे तो मुंबई 6th पे। ठीक है, आपको ध्यान रखना है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपसे पूछ रहा था कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी, किसके ऊपर, सिक्योरिटी की जो कमेटी होती है उसने अभी भी अप्रूव किया है प्रोक्योरमेंट ऑफ 83 लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, यानी LC बोलते हैं इसको काफी शॉर्ट फॉर्म में। तेजस इसका नाम है, हमारे देश की आन बान शान। फ्रॉम विच ऑफ द फॉलोइंग कंपनी। ऑप्शन है आपके भारत डायनेमिक्स लिमिटेड, OFB यानी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, देन है पवन हंस, एंड देन लास्ट है HAL यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। आपको इन 4 ऑप्शन में से एक करेक्ट चूज करना है। आई होप आपने इसको अटेम्प्ट कर लिया होगा। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा आपका हेल यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। ये देखिए ऑप्शन नंबर 4 द करेक्ट आंसर। और देखिए ये एक इकोनॉमिक टाइम्स का कटआउट है। और देखिए यहाँ पे आप देखेंगे ये तेजस हमारे देश की आन बान शान, हम सबकी आंखों का तारा। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है इंडियन एयरफोर्स टू प्रोक्योर 83 LCA यानी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस फ्रॉम हेल। और देखिए कितने रुपयों की डील है, ये है 47,000 करोड़ की डील, आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड साइंड एग्रीमेंट विद थिल्स, थिल्स ए कंपनी टू मैन्युफैक्चर स्टार ट्रैक। तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि व्हाट इज स्टार ट्रैक।
क्या है ये? रेडार है, एयर टू एयर मिसाइल है, सरफेस टू एयर मिसाइल है, एयर डिफेंस सिस्टम है। आपको इन चार में से कोई एक चूज करना है। आई होप आपने इसमें से चूज कर लिया होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4, एयर डिफेंस सिस्टम। तो बेसिकली जो थील क्या स्टार ट्रैक है क्या है? एक एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि बाहर डायनेमिक्स मिलकर बनाएगा थील्स के साथ, आपको ध्यान रखना है। और देखिए इकोनॉमिक टाइम्स का एक बहुत ही अच्छा सा कटआउट है ये, थेल्स बाहर डायनेमिक्स इंक स्टील टू वर्क ऑन एयर डिफेंस सिस्टम। और देखिए ये क्या है? पूरा एयर डिफेंस सिस्टम है थेल्स, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, एट विच प्लेस वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट पेंटिंग इज डिस्कवर्ड। आपके ऑप्शन है मलेशिया, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, इंडिया। आपको चूज करना है इनमें से करेक्ट ऑप्शन। आई होप आपने इसमें से करेक्ट ऑप्शन चूज कर लिया होगा। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 3, इंडोनेशिया। आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये देखिए ऑप्शन नंबर 3 का करेक्ट आंसर। और ये देखिए यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा इंडिया टुडे का क्या है कटआउट है। यहाँ पे आप देखेंगे वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट नोन केव पेंटिंग मेड 45,500 ईयर्स एगो फाउंड इन इंडोनेशिया। यानी काफी पुरानी है ये पेंटिंग, आपको ध्यान रखना है। और देखिए जो हमने इसमें यूज करी है डेटिंग की टेक्नोलॉजी, वो कौन सी है? वो हमारी यूरेनियम आइसोटोप, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे यूरेनियम आइसोटोप, ठीक है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। और देखिए ऐसा बताया जा रहा है कि जो पेंटिंग है ये एक पिग की पेंटिंग है, वाइल्ड पिग बोलते हैं इसको। तो बोल रहे हैं कि ये वाइल्ड पिग की एक पेंटिंग है, आपको ये भी पता होना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए, फर्स्ट इंडियन क्रिकेटर हु मेड अ डेब्यू इन इंटरनेशनल टूर इन ऑल 3 फॉर्मेट्स। कहना ये चाह रहा है कि बताइए वो पहले क्रिकेटर कौन से हैं जिन्होंने डेब्यू किया इंटरनेशनल टूर में सारे के सारे फॉर्मेट्स का, तीनों जो फॉर्मेट होते हैं यानी वनडे, टेस्ट एंड T20। ऑप्शन है टी नटराजन, जे बिस्वा, अनुज शर्मा एंड विवेक यादव। आपको इनमें से करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो आई होप आपने इसमें से चूज कर लिया होगा करेक्ट आंसर अपना। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर 1 यानी टी नटराजन। क्या होगा? टी नटराजन इज द करेक्ट आंसर। और देखिए ये रहा टी नटराजन इसका करेक्ट आंसर। और देखिए मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक टाइम्स ऑफ इंडिया का कटआउट। देखिए यहाँ पे आप देख पाएंगे नटराजन बिकेम्स फर्स्ट इंडियन टू मेक इंटरनेशनल डेब्यू इन 3 फॉर्मेट्स ऑन सेम टूर। तो देखिए काफी बड़ी बात है, कहीं पहले है ये इंडियन, ठीक है, इसलिए पूछा जा सकता है आपके एग्जाम के अंदर। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछ रहा है इन विच स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी, देखिए कुछ भी हो सकता है, स्टेट भी हो सकती है, यूनियन टेरिटरी भी हो सकती है। इंडिया फर्स्ट एयर टैक्सी सर्विस इज स्टार्टेड। ऑप्शंस क्या है? हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, गुजरात। यहाँ पे काफी सारे बच्चे कंफ्यूज होंगे गुजरात को लेकर। देखिए गुजरात में हुई थी पहली सी प्लेन सर्विस। कौन सी सर्विस? सी प्लेन सर्विस लॉन्च हुई थी यहाँ पे, तो बेटा ठीक है, आपको इस बात के लिए क्लियर करना है। तो देखिए एक ऑप्शन तो आपको मैंने हटा ही दिया, यानी ठीक है, आपके लिए थोड़ा आसान हो गया। तो इसमें से आपको करेक्ट चूज करना है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 2 यानी चंडीगढ़। आपको ध्यान रखना है। देखिए ये हमारा ऑप्शन नंबर 2 इज द करेक्ट आंसर। और ये देखिए बिजनेस टुडे का एक आर्टिकल भी है, इंडिया फर्स्ट एयर टैक्सी सर्विस लॉन्च इन चंडीगढ़। आपको ध्यान रखना है। और देखिए जो इसका रूट होने वाला है वो कहाँ से कहाँ तक होगा? चंडीगढ़ टू हिसार। हिसार कहाँ पे है? हरियाणा के अंदर है। और देखिए इसको जो लॉन्च किया है, आप कह सकते हैं इनॉग्रेट किया, जो भी आप बोलना चाहें बोल सकते हैं। तो इसको इनॉग्रेट भी किया है मनोहर लाल खट्टर ने, जो कि कहाँ के सीएम है? हरियाणा के सीएम है। आपको ध्यान रखना, मनोहर लाल खट्टर ने क्या किया? इसको लॉन्च किया है। और ये किस स्कीम के अंडर लॉन्च किया गया है? बेसिकली उड़ान स्कीम के अंडर। क्या है? उड़े देश का आम नागरिक। आपको ध्यान रखना है इस चीज को, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए अब आ चुकी है रेड स्लाइड, यानी जो मेरा साथ था वो खत्म। और अब आपको करना है इस क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट और अपने आंसर्स को लिखना है कमेंट सेक्शन के अंदर। तो देखिए क्वेश्चन है आपका शैलोएस्ट ओशन ऑफ द वर्ल्ड आपको बताना है। ऑप्शंस क्या क्या है? पैसिफिक ओशन, आर्कटिक ओशन, एंटार्क्टिक ओशन या फिर अटलांटिक ओशन, ठीक है, ये आपके ऑप्शन है। और देखिए एसएससी सीजीएल 2017 में पूछा गया है ये, तो आपको इसको अच्छे से अटेम्प्ट करना है, अपने आंसर्स को कमेंट सेक्शन में लिखना है। और ये जो सेशन है इसका पीडीएफ आपको पता है आपको टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड कराते हैं डेली की डेली, तो उसकी फिक्र आपको नहीं करनी। तो इस तरह से पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए अपने एग्जाम की। तो चलो फिर मिलते हैं अगले सेशन में। बाय, टेक केयर, ध्यान रखना अपना।